मेरा काफी दिनों से एक फोन लेने का मन कर रहा था और गोविंदा जी का बहुत ही उम्र मैंने नाम सुना था और तो आज उनके दुकान पे आ गया। फिर आगे देखते हैं। ਉਹ ਬਿੱਲੋ ਨੀ ਹੈ ਜੱਟ ਮਹਿਕਮਾ ਪੂਰਾ ਫੱਟੇ ਚੱਕ ਮਹਿਕਮਾ तेरे शहर विच खौफ यार दा। ये फोन लेने के लिए मैं बहुत दिन से परेशान था और ऑनलाइन चेक किया बट सबसे पहले ओबरा मामादी हाईटेक में मुझे उपलब्ध हो गया। धन्यवाद गोविंदा भैया, थैंक यू सो मच। ਉਹ ਬਿੱਲੋ ਨੀ ਹੈ ਜੱਟ ਮਹਿਕਮਾ ਪੂਰਾ ਫੱਟੇ ਚੱਕ